जी फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज हम एक और न्यू ब्लॉग के साथ आपके पास आए हैं। अभी हम आए हैं इस टाइम बावलाकोट। अभी हम जा रहे हैं एक और जगह पे। तो आप सब भाइयों से स्पेशल रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और एक कॉमेंट करें। तो चलिए हम चलते हैं। और उससे पहले आपको ये आप मौसम चेक करें यार, माशाल्लाह जी, क्या ही खूबसूरत तरीन मौसम है बावलाकोट शहर का। ये आप चेक करें, बादल आए हुए हैं आसमान से। तो चलिए हम आगे भी चलते हैं, आपको साथ साथ दिखाएंगे। हाँ जी फ्रेंड्स, फाइनली हम निकल चुके हैं रावलाकोट शहर से। आपको बैक साइड का रिव्यू भी दिखाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। और ये आप मौसम चेक करें, क्या खूबसूरत तरीन मौसम है माशाल्लाह जी। जी फ्रेंड्स, इस टाइम हम KhaiGala में मौजूद हैं। अभी हम जा रहे थे सीधा तोलीपीर। काले बादल आए हुए, बिजली चमक रही है इस टाइम। तो वापस चलते हैं सीधा रावलाकोट। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, क्या ही खूबसूरत तरीन मौसम है, ठंडा मौसम है। क्या बोला तूने? ठंडा तो अल्लाह जी, अब मुश्किल ही मुश्किल है। हाँ जी फ्रेंड्स, आपको बताएंगे यार, मौसम ख़राब होने की वजह से हम आगे जा नहीं सके। और आप फिर उसके बाद प्रोग्राम जारी रहा या खत्म? नहीं, प्रोग्राम किधर जारी रहा, प्रोग्राम तो बढ़ गया यार। आगे उधर मौसम चेक करें, ये तोलीपीर में। हाँ जी फ्रेंड्स, आपको बताएं कि हम जा रहे थे सीधा तोलीपीर। रास्ते में मौसम ख़राब होने की बायस हम जा नहीं सके, क्योंकि 3 बजे का टाइम है। जो बारिश इतनी ज़्यादा लगी हुई है कि आप सोच भी नहीं सकते। वो क्या कहते हैं, एंड पड़ रही है, एंड। तो ऐसा लगता है कि रात हो गई है यार। तो अभी हम जा रहे हैं सीधा वापस रावलाकोट। तो चलिए फिर हम चलते हैं, आपको दिखाएंगे। जी फ्रेंड्स, निकल चुके हैं वापस रावलाकोट शहर के लिए। हाँ जी फ्रेंड्स, पहुंच गए जी रावलाकोट शहर में। इस टाइम हम होटल में बैठे हुए हैं, खाना वगैरह हमारा आ गया है। अभी हम खाना खाएंगे, उसके बाद सीधा निकलेंगे वापस घर। वैसे बारिश बहुत ज़्यादा लग गई थी, इसकी वजह से हम जा नहीं सके। तो चलिए हम खाना खाते हैं।
हाँ जी फ्रेंड्स, फाइनली हम पहुंच गए हैं वापस अपने घर। और बारिश बहुत ज़्यादा लगी हुई थी। बारिश की वजह से हम जा नहीं सके यार, बहुत ज़्यादा बारिश लगी हुई थी। आपको बताएं कि टाइम तकरीबन 2, ढाई, 3 बजे का टाइम था। और मौसम ऐसा था जैसे काले बादल छाए हुए थे, तो उसकी वजह से हम आगे पहुंच नहीं सके, तो वापस घर आ गए थे। तो आप सब भाइयों से स्पेशल रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और एक कमेंट करें। मिलते हैं आप एक और न्यू ब्लॉग के साथ। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।